أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وهو رب الشهداء والصديقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين العبد المؤيد والمنصور المسدد المصطفى الأمجد والمحمود الأحمد أبي القاسم محمد وآله وعترته وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المكرمين الميامين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا وقال عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وقد جعل الله فيه خيرا كثيرا صلوات ایام قضا اختتامی مراحل پر ہیں یعنی 1428 ہجری کے اور آج چونکہ ایام قضا کا اس سال کے ایام قضا کا آخری سنڈے تھا کل سے لے کے آج تک مسلسل مجالس کا ایک ایسا سلسلہ رہا کہ آپ میں سے بھی بہت سارے چہرے مجھے بھی اتنی مرتبہ نظر آئے اور میں بھی ان کو اتنی مرتبہ نظر آیا کہ شاید اب آج کی اس مجلس کی حد تک لمبی یا طویل بات کرنے کی ضرورت نہ ہو تھوڑی سے معذرت میں کر لوں اگرچہ اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ شاید اس معذرت کی ضرورت نہیں یہ مسلسل جو کل صبح سے آج رات تک کی مجالس ہے ذرا سا آواز میں فرق تو آپ کو محسوس ہوگا لیکن انشاءاللہ جو پیغام مجھے پہنچانا ہے وہ میں آپ کو پہنچا دوں گا قرآن کریم کی یہ تین چار آیتیں جو مسلسل پہلی مجلس سے تلاوت کی جا رہی ہیں یہ وہ آیتیں ہیں جو ہماری اس دنیا اور آنے والی دنیا دونوں کے حوالے سے ایک بہت اہم پیغام لے کے آ رہی ہیں جسے میں نے مختصر کر کے ایک لفظ میں تو بیان کیا کہ تھنک پوزیٹیو ہمیشہ انسان اچھا ہی سوچے گرچہ اس کے اندر ایک بات کی وضاحت ابھی ضروری لیکن وہ آج کی مجلس میں یہ ساری چیزیں آ جائیں گی جو نامکمل رہی تھیں اور یہ تھنک پوزیٹیو کے حوالے سے میں تاریخ تشیع کے ایک اہم ترین واقعے یعنی تفسیر مجمع البیان کے لکھے جانے کا ریزن یا سبب بیان کر رہا تھا اس میں ضمنی ایک بات آ گئی تھی وہ ضمنی بات بھی بڑی اہم ہے اور خاص طور پر ویسٹرن کنٹریز میں رہنے والوں کے لیے اور وہ ضمنی بات یہ تھی کہ امام معصوم یہ فرماتے ہیں کہ مومن کی پہچان یہ ہے کہ وہ پانچ چیزوں میں بڑی جلدی کرتا جلدی سے مطلب یہ کہ جیسے ہی وقت آ گیا ویسے اس فریضے کو انجام دینے کی کوشش کرتا نمبر ایک نماز نمبر دو قرضے کی ادائیگی اور نمبر تین بیٹی کی شادی اور چوتھی چیز وصیت بہت اہم حدیث وصیت کے حوالے سے ہمارے پاس ہوا آئی کہ جس کی ورڈنگ عقیدے کی حدیث کے بارے میں ایک حدیث ایسی ہے جو عقیدے کے بارے میں اور بالکل انہی الفاظ کے ساتھ ایک حدیث وہ جو وصیت کے بارے میں اب حدیث کے الفاظ سنیے آپ کو وہ دوسری حدیث یاد آ جائے گی جو اصل میں میرا اس آخری عشرے کا اصل عنوان تھا اور تھا ہی نہیں بلکہ ہے بھی اور انشاءاللہ باقی ماندہ تین چار تقاریر میں یہ اور کھل کے آئے گا لیکن پہلے یہ حدیث سنیے
मम माता बगैर वसीयतिन माता मीतता जाहिलियतिन। कोई और हदीस याद आ रही है कि जिसके अंदर कमोबेश यही अल्फाज इस्तेमाल हुए, मन माता बगैर वसीयतिन, अगर कोई आदमी वसीयत किए बगैर मर जाए, वक़त मात मीतता जाहिलियतिन, वो गोया जाहिलियत की मौत मरा। या मारिफत इमाम वक्त के बारे में यह हदीस आई, मात वलम यारिफ इमाम जमाने माता मीतल जाहिलिया, और यह वसीयत के बारे में यह हदीस आई। रिवायत ये कि मोमिन वसीयत जल्दी करता, ये नहीं सोचता बूढ़ा होऊंगा तो वसीयत करूंगा। हमारे यहां ये तीन चीजें बड़ी अजीब आ गई, एक हज, एक तौबा और एक वसीयत, जिसके लिए लोग बुढ़ापे का इंतजार करते हैं। बूढ़े होंगे तो हज करेंगे, बूढ़े होंगे तो तौबा करेंगे, बूढ़े होंगे तो वसीयत करेंगे। लेकिन यह भी एक बात कि खाली इतना ही मसला नहीं है, बल्कि कुछ ऐसा शरीयत या दीन के अहकाम से दूरी के बाद औकात किसी के फायदे के लिए कोई बात बताओ, और वह बजाय इसके कि शुक्रिया अदा करे उल्टा नाराज हो जाता। देखिए इस हदीस के अंदर एक लफ्ज आया है कि कर्जे की अदायगी में जल्दी, कर्जे की अदायगी में जल्दी, कर्जों के अंदर एक कर्जा मेहर है, बीवी का मेहर, अगरचे बहुत लार्ज स्केल में अगर आप कभी शहजादी कौनैन का मेहर पढ़ें कि परवरदिगार ने उनके मेहर में क्या क्या दिया था, कल शहजादी की जिंदगी का अमली पहलू आया था और ये फजाइली पहलू है। लेकिन इंशाल्लाह आज मैं इसलिए नहीं पढ़ रहा हूं कि फजाइल की सारी कसर बरादर मोहतरम फरहत मुसवी साहब ने निकाल दी है, एक ही दिन अब दो एक किस्म की तकरीरें नहीं होना चाहिए। जो बात वो ना कह सके वो मैं कह रहा हूं, और बड़ी सख्त सख्त बातें। मेहर और वसीयत, मेहर औरत का हक है, ये कर्जा है जो मरते दम तक शौहर पे रहेगा। यहां ये इतना बड़ा मसला है नहीं वेस्ट में, सिर्फ मैं जो असल मेरा जुमला है वो इसके बाद आ रहा। और एक वसीयत, वसीयत जो मरने वाला ये उसके हक में फायदा है। किसी को क्या मालूम कि ये मरने वाले ने जिंदगी में कितने गुनाह किए, कितनी नमाजें छोड़ी, कितने रोजे कजा किए, किस किस की गीबत की, किस किस का हक लेके वापस नहीं किया। अगर वो ये वसीयत लिख जाए तो घर वालों के लिए उसको कब्र में राहत और आराम पहुंचाना कितना आसान हो जाता। अब अगर एक चीज हमें मालूम ही नहीं है कि मरने वाला इस वक्त किस प्रॉब्लम में से गुजर रहा, हमें नहीं मालूम, तो हम तो अपने अंदाजे से उसकी मदद की चीज भिजवाएंगे। लेकिन अगर उसके ऊपर वाजिबात बाकी हैं तो जो हम सुन्नत काम उसके लिए कर रहे हैं, मैं बहुत ज्यादा मुख्तसर करने जा रहा हूं तो खुद भी कंफ्यूज हुआ जा रहा हूं, फायदा नहीं पहुंचेगा। अगर कोई आदमी नमाजें उसके ऊपर बाकी, यकीनन आपने उसके नाम पे खाना खिलवाया, यकीनन आपने उसके नाम पर फातिहा पढ़वाई, उसके लिए फातिहा पढ़वाई, नाम पे तो नहीं, कल मैं गलत कह गया, उसके लिए फातिहा पढ़वाई। लेकिन अगर वो वाजिबात का मुजरिम, यहां तक पैगंबर की हदीस कि कैसे कह दिया तूने कि तेरा शौहर जन्नत में, कहा या रसूल अल्लाह वो शहीद राह खुदा, लेकिन अगर उसकी गर्दन पे किसी का कर्जा बाकी। याद कीजिए रिवायत, पैगंबर जंगे ओहद से वापस आ रहे हैं, मदीने के अंदर घर घर में सफे मातम, हर खानदान इस जंगे ओहद से मुतासिर हुआ। पहला ही घर जो पैगंबर को मिला ओहद से मदीने के रास्ते में, जवान मारा गया, उसकी मां मातम कर रही है, उसकी बेवा मातम कर रही, मगर मातम करते करते कह रहे हैं कि लेकिन हमें यह खुशी है कि तू इस वक्त जन्नत के बागात में टहल रहा। पैगंबर रुक गए, दरवाजे में जाके दस्तक दी। पैगंबर का एक मसला है
अच्छा हुआ कि अल्लाह ने हम लोगों पे ये जिम्मेदारी नहीं डाली है। पैगंबर का मसला है कि पैगंबर जो कह दे वो भी शरीयत है, पैगंबर जो अमल करे वो भी शरीयत है, पैगंबर के सामने कोई काम करे और पैगंबर खामोश रहे ये भी शरीयत है। ये हमारा मसला नहीं है, उलमा का और मराजे का नहीं है, हम तो तालिब इल्म। हमारे सामने अगर कोई गलत बात भी हो और किसी वजह से हम खामोश रहे वो शरीयत नहीं बनेगी। लेकिन रसूल तो खामोश रह ही नहीं सकते, फौरन रुक गए, दरवाजे को नॉक किया, शहीद की बेवा और मां दौड़े दौड़े आए, अल्लाह का रसूल हमारे घर पे आया। पैगंबर ने कहा ये पूछने आया हूं कि इतने यकीन के साथ कैसे कह दिया कि तुम्हारा बेटा जन्नत के बाग में टहल रहा। कहा कि या रसूल अल्लाह वो राहे खुदा का शहीद, आपके परचम तले जान दी। कहा लेकिन अगर किसी का हक अपनी गर्दन पे लेके गया है तो जब तक के वो हक अदा न किया जाएगा शहीद राहे खुदा के लिए भी जन्नत का दरवाजा बंद है। वसीयत, वसीयत मरने वाले के अपने फायदे में है, क्योंकि किसी ने अपनी जिंदगी कैसे गुजारी उसका बेटा भी नहीं बता सकता, खासतौर पर बेटा तो बता ही नहीं सकता, क्योंकि ज्यादातर लोग जवानी में अय्याशियां करते हैं, बुढ़ापे में मुत्तकी और परहेजगार बन जाते हैं। अभी बच्चों को पता क्या था, जब पैदा ही नहीं हुआ तो बाप क्या कर रहे थे। अब ये अपने फायदे की चीज है, ये घर वालों को नहीं मालूम, अभी हम बताना भी नहीं चाहते। चलो लिख के रखो, जब दुनिया से चले गए तब पता चले, तुम्हारा फायदा होगा। नौजवानों ने हाथ जोड़ दी। मौलाना आइंदा कभी मजलिस में ये ना कहिएगा कि वसीयत और मेहर, भाई क्या हुआ, ये शरीयत का हुक्म भी है और मेहर दो ये औरत के हक की बात है, वसीयत अपने वालिद से कहो कि लिखें उनके फायदे की बात है। तो झगड़ा हो गया घर में, झगड़ा हो गया, मेहर देने का है, बीवी कहने लगी इसका मतलब है दूसरी शादी करना। ऐसा हमारे यहां मेहर का और दूसरी शादी का तसव्वुर है क्या? ऐसा लग रहा है कि तलाक दे के दूसरी शादी करना। बाप से कहा बाबा जरा वसीयत लिख दीजिए, वो उल्टा हम पर चढ़ दौड़ा कि अभी मैं जिंदा हूं, अभी से मेरी मौत की तमन्ना और उम्मीदें करने लगे। वसीयत, मम माता बगैर वसीयत इन माता मीतत अल जाहिलिया। मासूम फरमाते मोमिन की तीन पहचान है, और बहुत सारी रिवायतें मोमिन की पहचान, अभी एक पहचान पूरी नहीं होती कि दूसरी हदीस शुरू हो जाती। कहा कि मोमिन की तीन पहचान है, वो तीन पहचान नहीं, पहचान एक है कि वो तीन चीजें हर वक्त तैयार रखता है, एक कफन, एक वसीयत और एक कब्र। लोग ढूंढ रहे थे कि मौलाना की मजलिस में कब्र अब तक नहीं आई है, वक्त बहुत कम रह गया इसलिए मुख्तसर कब्र आई है लेकिन आ गई। कहा कि पहचान है मोमिन की तीन चीजें हर वक्त तैयार रखता है, अपना कफन, अपनी वसीयत, अपनी कब्र। और ये तैयार इस तरह रखता कि हर रात को जब सोता है तो उसके बिस्तर के नीचे उसका वसीयत नामा मौजूद होता, हर वक्त जब वो कपड़ों को देखता है उसके दरमियान कफन होता। कफन तैयार रखने का मकसद आंखों के सामने रहे, इंतकाल हो गया किसी साहब का, कफन देने का मरहला आया। कहा कि बाबा 40 साल पहले करबला गए थे, कफन लेके आए थे, अब सारा घर छान मारा, ढूंढ ढूंढ के थक गए, बुजुर्ग का कफन मिलके नहीं दे रहा है जो 40 साल पहले करबला से लाए थे। ये को थोड़ी मकसद है करबला से कफन लाने का कि ऐसी जगह छुपा के रखो कि ढूंढ ढूंढ के भी ना मिले। कफन का मतलब यह कि जब कभी अलमारी खोलो कपड़े पहनने के लिए, जॉब के जाने के अलग ड्रेस होते हैं, मस्जिद में आने का अलग ड्रेस होता है, मजलिस में जाने का अलग ड्रेस होता है, जॉगिंग या वॉकिंग या एक्सरसाइज का अलग ड्रेस होता, बिस्तर पे सोने का, जब भी कोई ड्रेस पहनना है पहले कफन सामने आ जाए कि असल में तो ये पहनना, ये बाकी चीजें तो सारी फालतू की हैं जो यहीं रह जाएंगी। ये मकसद है, ये नहीं है कि इतना छुपा के रखो कि वारिसों तक को पता ना चले। वसीयत, कहा इस तरह से कि जब रात को सो तो तकिए के नीचे वसीयत मौजूद हो। और इसी हवाले से कल एक जुमला मैंने कहा था कि हमारे माशरे में गुनाह
इंडिया हो, पाकिस्तान हो, कनाडा हो, नॉर्थ अमेरिका हो, हर जगह 99% मजहबी घरानों में देखा, मजहबी घरानों में भी देखा है। ये खुद अपनी जगह एक बहुत लंबा मौजू है। घड़ी की सुइयां बड़ी तेजी से आगे बढ़ रही, नहीं घड़ी नहीं खराब है, आंखें खराब है। अच्छा खैर, खुलासा ये है कि इमाम फरमाते हैं, कल का वाकया पूरा कर रहा हूं, बनी इसराइल का एक नौजवान, जितना वो दीनदार उतनी उसकी बीवी दीनदार, जितनी उसकी बीवी दीदार उससे ज्यादा शौहर दीनदार, जितना कमा रहे हैं राह खुदा में खर्च कर रहे हैं, और परवरदिगार का वादा जितना खर्च करोगे उतना और मिलेगा, और मिल रहा है तो और खर्च कर रहे हैं, तो और मिल रहा है, तो और मिल रहा है, तो और खर्च कर रहे हैं, बस यही सिलसिला जारी है। दौलत जो मैंने कल भी कहा था, यह अल्लाह की बड़ी नेमतों में से एक नेमत है इस घर में बहुत ज्यादा। अचानक शौहर का इंतकाल हो गया, जवान, ये अल्लाह हरेक से कोई ना कोई इम्तिहान तो लेता। अब जो गम, जो परेशानी, जो मुसीबत आई वो अपनी जगह, लेकिन इतनी दौलत छोड़ के गया, इस सारी जिंदगी भी औरत कोई काम ना करे, घर में बैठ के खाए तो काफी। और एक लम्हे के लिए दिल में ख्याल आया, अच्छा ये वाकया जरा तवज्जो से सुनिएगा, इसमें अपने कॉमेंट्स ना कीजिएगा, क्योंकि जो लोग जिस चीज पे सुभान अल्लाह कहते हैं वही आखिर में नऊज बिल्ला निकलती है, इसलिए इसमें ठहर जाइएगा, ऐसा ना हो कि गलत बात पे आप वाह वाह कर बैठे। अब ये औरत शौहर इतना छोड़ के गया कि जिंदगी भर के लिए काफी, और इसके दिल में एक लम्हे के लिए ख्याल भी आया ये सारी जिंदगी के लिए काफी, बशर्त ये कि मैं अपने और अपने घर वालों पे खर्च करूं, उस तरह से चैरिटी ना करूं जिस तरह मेरा शौहर कर रहा था। लेकिन अगर उस तरह चैरिटी की तो कमाने वाला तो नहीं रहा, खाली खर्च होगा। कहा कि नहीं, अब जरा मुझे अपना हाथ रोकना। बस जैसे ही दिल में ख्याल आया, इसने एक ख्याल और अपने दिल में लेके आई, और ये दूसरा वाला ख्याल बेहतरीन लग रहा है मगर ये बदतरीन भी है। ठहर जाइएगा, आज का मजमा लुकमा देने का बहुत ज्यादा आदि मुझे लग रहा था, इसलिए मुझे इतनी एहतियात करना पड़ी। एक बात, इसके दिल में दूसरा ख्याल आया, व्हाट्स द नॉनसेंस, ये मैंने क्या सोचा कि जरा अपना हाथ रोको, अब इतना खर्च ना करो, क्यों, मेरा शौहर मरा, परवरदिगार आलम का तो खातिमा नहीं हुआ, राजिक शौहर नहीं था, राजिक परवरदिगार था, राजिक तो मौजूद है। देखिए आप वाह वाह कर बैठे इतना रोकने के बावजूद। हाँ असल सही बात है, आपने बाबा की, लेकिन अब पहले से एक जुमला कह दूं, इमाम फरमाते हैं कि ये ख्याल दिल में आया और उसने उसी तरीके से खैरात और चैरिटी जारी रखी जैसे शौहर की जिंदगी में, मगर अब शैतान ने उसको बहका दिया। कैसे, वो सुनिए, अब ये उसी अंदाज से खर्च कर रही, छोटा सा एक यतीम बच्चा, 8-10 साल गुजर गए, तकरीबन तकरीबन सारी दौलत खर्च हो गई, अगले महीने से फाके होने वाले, या ये कि बहुत गुर्बत आने वाली, परेशान नहीं, मेरा राज़िक जिंदा है वो यकीनन देगा, मैंने उसके रास्ते में खर्च किया वो वादा पूरा करेगा। एक रात को सोई, ख्वाब में देखा मैं ऐसी जगह खड़ी कि मेरे सीधे हाथ की तरफ से बड़ी ठंडी ठंडी खुशगवार सी हवा चल रही, अ प्लेजेंट ब्रीज, और बड़ी अच्छी अच्छी खुशबू और स्मेल आ रही, और लोगों के हंसी मजाक करने की आवाजें आ रही, जैसे लोग प्लेजर ले रहे हैं, एंजॉयमेंट के मूड में, और उल्टे हाथ की जाने से बड़ी गर्म गर्म हवा आ रही है जैसे डेजर्ट में आती है, उल्टे हाथ की जाने से लोगों के चीखने की चिल्लाने की पेन की आवाज आ रही, और ये बीच में खड़ी, कहा जरा इधर जाके देखो, जरा उधर जाके देखो, राइट साइड पे चली, जो आगे बढ़ी देखा इतना खूबसूरत एक बाग है या गार्डन, सोच भी नहीं सकता आदमी, किसी से पूछा ये क्या, जवाब दिया हाज ही रौजतुन मिर रियाजिल जन्ना, ये जन्नत के बाग में से एक बाग, हाँ जन्नत इतनी ही अच्छी होनी चाहिए, बल्कि जितना सोचा उससे अच्छी नजर आ रही है, जन्नत में दाखिल हूं। देखा बिल्कुल सामने एक बेहतरीन किस्म का पैलेस बना हुआ, गोल्ड और सिल्वर की ईंटों का, कहा ये पैलेस किसका, जवाब मिला ये तेरे मरहूम शौहर का, इत्मीनान हुआ,
आज 10 साल के बाद अब पता चला कि मेरा शौहर कितने आराम से, लेकिन एहतियातों ने सवाल कर लिया कि ये जो पैलेस मेरे शौहर को मिला ये आखिर किस वजह से मिला। दो जवाब हो सकते हैं, एक तो ये कि ओवरऑल उसकी नेकियां, कहा नहीं उसकी वजह से जो पैलेस है या है कि नहीं है वो फैसला बाकी नेकियों का फैसला कयामत के दिन होगा। मगर एक नेकी तेरा शौहर ऐसी करता था कि फौरन इधर आंख बंद होती है और अल्लाह उसका रिवार्ड या इनाम देता, और वो है कि राह खुदा में खर्च करता था, हाथ कभी उसने रोका नहीं, हाथ कभी उसने बंद नहीं किया। इत्मीनान, सेटिस्फेक्शन, ऐसे ही होना चाहिए। अब आई लेफ्ट साइड पर, यह भी एक रीजन है कि आजकल मैंने ये अजाब और कब्र पढ़ना क्यों बंद कर दिया। असल में ये जो हॉलीवुड की हॉरर फिल्में हैं ना, इसने लोगों का टेस्ट बिगाड़ के रख दिया। मैं अजाब कब्र की कोई बात करूंगा, मजमे में से कोई साहब लुकमा देंगे फला फिल्म में देखा था, इसलिए छोड़ दीजिए उसको। बहुत ही मुख्तसर, देखा कि एक बड़ा डरावना सीन है, जगह जगह आग नजर आ रही है, सांप और बिच्छू नजर आ रहे हैं, अजाब नजर आ रहा है, लोग अजाब की वजह से चीख रहे हैं और रो रहे हैं। आखिर में इसकी निगाह एक वेल पे पड़ी। बाज़ उलमा ने, यानी मुफस्सिरीन कुरान ने, जहां जहां कुरान में वैलुन का लफ्ज आया उससे मुराद यही लिया है कि वैल माने जहन्नम का एक कुआं। फवैलुन लिल मुकज्जबीन, फवैलुन लिल मुसल्लीन, कई जगह पे ये लफ्ज आया। वैल के माने क्या है इसके अंदर आप देखें इंग्लिश ट्रांसलेशन में, कई इसके अलग अलग ट्रांसलेशन मिलेंगे क्योंकि अरबी में इस लफ्ज के कई माने, मगर कई मुफस्सिरीन ने इसका मतलब लिया है जहन्नम का कुआं। एक बार रसूल खुदा ने जिब्राइल से एक सवाल किया, या जिब्राइल जहन्नम का सबसे छोटा अजाब कौन सा है? रसूल को जिब्राइल से सवाल करने की क्या जरूरत पड़ी, तो सारी कायनात उनकी आंखों के सामने बनी। 3 साल पहले का मेराज का जो मेरा अशरा था उसमें इसका जवाब दे चुका हूं, आज वक्त नहीं, चाहे घड़ी खराब भी हो लेकिन मेरा दिमाग खराब नहीं है, मुझे कल भी मजमा चाहिए और परसों भी, इसलिए मुख्तसर बात कर रहा हूं। और वो ये है जिब्राइल, ये बताओ जहन्नम का सबसे छोटा अजाब। कहा कि या रसूल अल्लाह, ये मसला हम फरिश्तों में भी एक बार डिस्कस हुआ था और हम लोग डिसाइड नहीं कर पाए कि जहन्नम का सबसे छोटा अजाब कौन सा, तो हमने खुदा से पूछा। खुदा ने कहा कि जहन्नम का जो कुआं, ये जो नीचे से ऊपर तक आग से भरा। हमने पूछा, खुदाबंदा इसकी डेप्थ कितनी? कहा कि जाके एक पत्थर इसके अंदर फेंको, 70 ईयर्स मुसलसल वो पत्थर गिरता रहा, तब जाके वो कुएं के बॉटम या तय से हिट हुआ और वो जहन्नम का सबसे छोटा अजाब करार दिया गया। ये औरत अपनी आंख से देख रही है, आज लग रहा है कि मजमे को थोड़ा सा मजा आ रहा, वो औरत अपनी आंख से देख रही कि ये सारा जहन्नम का कुआं आग से भरा हुआ और इसमें कुछ लोगों को उल्टा लटकाया गया, वो आग अलग है, सांप अलग है, बिच्छू अलग, और भी बहुत सारे अजाब। लेकिन एक चीज इसने फील कर ली कि जो लोगों को इस कुएं में लटकाया गया उसमें एक जगह बीच की खाली, ऐसा लग रहा है कि यहां जो गुनाहगार है या तो रस्सी खुल गई और कुएं में गिर गया, कोई मिसिंग है यहां पे। एक बार जो करीब के फरिश्ते थे, पूछा ये जगह खाली क्यों? कहा कि तेरा वेट किया जा रहा है, ये तेरे लिए। घबरा गई, मेरे लिए? आखिर मैं ऐसा कौन सा गुनाह करती हूं? कहा कि तूने जो राह खुदा में इतनी चैरिटी की, ये इसकी पनिशमेंट है जो तेरा वेट कर रही है। और आंख खुल गई, आंख खुल गई। अब समझ में नहीं आता कि इसका आपका मतलब क्या। अगर के इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम हमेशा से एक प्रॉब्लम रहा है, लेकिन अब तो सुना है कि कंप्यूटर के बेहतरीन सॉफ्टवेयर आ चुके हैं जिसमें ये सारी चीजें बताई जाती हैं, मगर इस तरह का ख्वाब नहीं, ऐसा सपना नहीं, ऐसा ड्रीम नहीं, समझ में नहीं आ रहा क्या करे। लेकिन अंबिया का टाइम पीरियड है बनी इसराइल, सुबह सवेरे पहला काम यह किया कि अपने जमाने के नबी से कांटेक्ट किया कि या नबी अल्लाह, मुझे लग रहा कि ये ख्वाब शैतान ने मुझे दिखाया ताकि मुझे चैरिटी से रोका जाए
और नबी ने कहा कि नहीं, ये परवरदिगार ने तुझे दिखाया ताकि अगर अपनी गलती को रियलाइज करे तो अभी तौबा का दरवाजा खुला रहे। घबरा के कहा, लेकिन या नबी ये खुदा, एक काम दो आदमी करें, मेरा शौहर वही अमल करे तो जन्नत का बाग पाले और मैं वही नेकी करूं तो जहन्नम का अजाब। हाउ इट्स पॉसिबल, ये कैसे हो सकता? अल्लाह आदिल है। नबी ने कहा लेकिन एक फर्क है, और फर्क ये है कि तेरे शौहर ने जो राहे खुदा में जितना खर्च किया वो अपना माल था, और तूने जो राहे खुदा में खर्च किया ये दूसरे का माल था। आपको याद होगा ना, छठे इमाम ने एक मुकद्दस आदमी को देखा, चार चीजें चोरी करके चार चीजें राहे खुदा में दे रहा, और कैलकुलेशन कर रहा कि चार चीजें मैंने चोरी की तो मेरे चार गुना, और चार चीजें मैंने राहे खुदा में चैरिटी की तो 40 मेरी नेकियां, 40 - 4 = 36 तो मैंने प्योर नेकियां कमा ली इस ट्रांजेक्शन में। बहुत मशहूर वाकया है, इंटरेस्टिंग तो है लेकिन टाइम नहीं है। चले घड़ी खराबी सही छोड़ दीजिए, फिर भी टाइम नहीं है। खुलासा ये कि नबी वक्त की बात औरत की समझ में नहीं आई। या नबी खुदा, ये आप क्या कह रहे हैं? मुझसे ज्यादा कौन जानता है मैंने अपना माल राहे खुदा में खर्च किया? कहा कि तेरा माल कैसे रहा? जब तक शौहर जिंदा था तो ठीक था, जैसे ही शौहर मरा, मीरास में तेरा हिस्सा क्या बनता और तेरे बेटे का हिस्सा क्या बनता? औरत का हिस्सा बनता है आठवां, 1/8, 12 point something, और बाकी सारा तेरे बेटे का है। ये इस्लाम का एक सिस्टम है, एक लॉ है, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस। और अगर बच्चा नाबालिग हो, जैसा इस केस में है, तो मां और बाप को हक भी नहीं है नाबालिग का पैसा राहे खुदा में चैरिटी करने का। तेरा शौहर जब तक जिंदा था, जो राहे खुदा में खर्च था वो अपना माल था, सवाब मिलेगा। शौहर के इंतकाल के बाद चाहे तू माही क्यों ना हो, ये नाबालिग का माल था जिसे इस्तेमाल करना हराम और गुना था, तूने गैर का माल खर्च किया, चुना के जहन्नम का अजाब तेरा इंतजार कर रहा। अब ये पूरी एक डिटेल मजलिस है, लेकिन मैंने इसलिए कहा कि कुरान करीम, थिंक पॉजिटिव, मैं हटा नहीं हूं अपने टॉपिक से, थिंक पॉजिटिव में एक चीज ये आती है कि कुरान करीम ये बता रहा कि हां, थिंक पॉजिटिव का मतलब यह कि जो अल्लाह की तरफ से आए वो हमेशा हमारे हक में बेहतर होगा, मगर कभी इसके अंदर अल्लाह की तरफ से नहीं आता, तुम्हारी गलती होती। जैसे अभी मैं किसी घर की मजलिस में एक वाकया पढ़ रहा था, हिंदुस्तान के एक बहुत ही मशहूर पॉलिटिकल लीडर हैं, फ्रीडम फाइटर्स में उनका नाम आता है, मौलाना मोहम्मद अली जौहर। कत्ले हुसैन असल में मर गए, यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद वाले शेर के खालिक। और एक लीडर्स के ऊपर तो एलिगेशन बहुत ज्यादा लगते हैं, और वाकई इनके जमाने में तो एक बहुत बड़ा केस हो भी किया था करप्शन का, बहुत लंबी बात हो जाएगी, आप यहां मोहम्मद अली जौहर को नहीं सुनने आए हैं। लेकिन एक उसूल, जलसा हो रहा, पब्लिक गैदरिंग, ये प्रेसिडेंट है उसके या चेयर पर्सन है, स्पीकर आके तकरीर कर रहे हैं, एक स्पीकर आ गए और उन्होंने मोहम्मद अली जौहर के खिलाफ तकरीर शुरू की, मगर पहले रसूल खुदा की एक हदीस को कोट किया और कहा कि यह हदीस की वजह से मुझे यकीन है कि मेरे भाई मुझसे नाराज नहीं होंगे। पैगंबर की हदीस थी, अल हक्को मुर्रुन, हक हमेशा कड़वा होता, सच्ची बात हमेशा आदमी को कड़वी लगती। तो कहा कि पैगंबर का फरमान है, इसलिए मुझे यकीन है कि मैं जितनी भी कड़वी बात करूं मेरे दोस्त नाराज नहीं होंगे। अल हक्को मुर्रुन, अल हक्को मुर्रुन, हर दो जुमलों के बाद लुकमा देते हैं इस हदीस का कि हक तो हमेशा कड़वा होता। जब इनकी बारी आई तो ये खड़े हुए और कहा कि बेशक मेरे साथी ने ठीक कहा है, पैगंबर ने फरमाया हक कड़वा होता, ये को थोड़ी कहा है कि हर कड़वी चीज हक हुआ करती है, ये समझ रहे हैं कि जो कड़वी बात कहो वो हक होगा, नहीं, हक कड़वा है, हर कड़वी बात हक नहीं होती है। इसी तरह से थिंक पॉजिटिव, जो अल्लाह की तरफ से आए हमेशा पॉजिटिव लोग इसमें मेरे लिए बेहतरी, मगर ऐसा भी नहीं है कि हर परेशानी अल्लाह की तरफ से आती है,
कभी कुछ हमारी गलतियां और फॉल्ट और मिस्टेक होते हैं, और कुरान करीम उसको बता रहा कि आखिर हमारा क्या फॉल्ट है जिसकी वजह से हमारे घर में मुसीबत आती। का अम्मल इंसान इज़ा मब्तलाहु रब्बहु फअक्रमहु व नअमहु फयकूलु रब्बी अक्रमन व इज़ा मब्तलाहु फयकूलु रब्बी अहानन। ये इंसान का मिजाज बता रहा। कुरान बहुत अहम ये आयत है, इंडिया और पाकिस्तान की पूरी पॉलिटिकल हिस्ट्री इसमें आ गई। कहा कि ये इंसान अजीब इंसान, इज़ा मब्तलाहु रब्बहु फअक्रमन फनअमहु, जब अल्लाह इसका इम्तिहान लेता है और इसे नेमतें देता। नेमत भी एक इम्तिहान है, यह मत समझिए कि अल्लाह हमसे खुश है। एक एग्जाम, एक ट्रायल, एक टेस्ट हो रहा है। कुरान की आयत, अच्छा कुरान के भी कितने अहम सूरह की आयत। ये जिस सूरह की आयत है इसके दो नाम, एक नाम है सूरह वल फजर, दूसरा नाम है सूरह इमाम हुसैन। कुरान करीम में एक सूरह ऐसा है जो खास मेरे मजलूम आका का है, वो यही सूरह जिसकी आखिरी आयत तो आप अक्सर आशूरे की फाका शिकनी की मजलिस में सुनते हैं, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इर्जिउ इला रब्बिकि राज़ियतन मर्ज़िया। ये उसी सूरह की आयत, लेकिन पैगाम हमारे लिए कितना अहम है। अम्मल इंसान, कुरान कहता है देखो इस इंसान को, इज़ा मब्तलाहु रब्बहु व नअमहु, जब खुदा इसे नेमतें देकर इसका इम्तिहान लेता, फयकूलो, ये कहता रब्बी अक्रमन, मेरा खुदा मुझसे राजी है, उसने मुझे बहुत इज्जत और एहतराम दी। वइज़ा मब्तलाहु फक़दरा अलैहि रिज़्क़हु फयकूलो रब्बी अहानन, और जब अल्लाह इम्तिहान लेकर इसकी रोजी को तंग कर देता और इसके घर में गुर्बत आती है, अल्लाह से नाराज हो जाता है, मेरे परवरदिगार ने मेरी इंसल्ट कर दी, मेरे परवरदिगार ने मुझे लोगों के सामने जलील कर दिया। वही इंसान अभी खुदा की तारीफ कर रहा है, जरा सी मुसीबत आई खुदा की बुराई कर रहा। ये ह्यूमन नेचर बताई जा रही है कि अभी किसी को जिंदाबाद कह रहे हैं और आधे घंटे के बाद वही मुर्दाबाद हो रहा है। ये हमारे इंडिया में, ये हमारे पाकिस्तान में पॉलिटिक्स पूरी इसी का नाम है। आज जो जिंदाबाद है कल वो मुर्दाबाद है। लेकिन कुरान इसके बाद एक बहुत अहम मैसेज दे रहा, कल्ला, खुदा की तरफ से तुम्हारे ऊपर कोई आजमाइश नहीं आई है। बल्ला तुकरिमूना यतीमन वला तुहाज़ूना मिस्कीनन वताकुलूना तुरासा अकलन लम्मा, तुम्हारे ऊपर मुसीबत और खास तौर पर रोजी की मुसीबत वो इसलिए आती है कि तुम यतीम का हक नहीं देते हो और मीरास का माल अकलन लम्बा हड़प कर जाते हो एक निवाला बनाकर। कुरान कहता है तुम्हारे प्रॉब्लम्स का मेन रीजन, या जिसे कहते काज रूट, वो ये है कि तुम मीरास के बारे में गड़बड़ कर रहे हो। इमाम ने कहा कि वो औरत बेचारी कितनी सिंसियरिटी के साथ चैरिटी कर रही, मगर पता चला कि वो चैरिटी किस काम की, जो किसी और के माल में की जाए जो चोरी और डाका है, जबकि बेचारी कितनी सिंसियर थी। ला इल्म, वसीयत न लिखने के नतीजे में वेस्ट में ये बहुत बड़ा मसला आपके लिए बनेगा। मोमिन की एक पहचान है, पैगंबर कहते हैं कि कद्दिमिल खुरूज कबलल वुलूज, कोई भी काम करने से पहले ये सोच लो कि यहां से निकलने का रास्ता कोई है कि नहीं है, पहले एग्जिट देखो फिर एंटर हो जाओ। लोगों ने कहा मौलाना ये तो चोरों को सुनाइएगा। नहीं, ये हर एक के लिए। अब उसी में ये हदीस आ रही है कि मीरास जो हमारे यहां, देखिए छोटी सी एक मिसाल दे दूं, वक्त खैर अब वक्त कहूंगा आप कहेंगे घड़ी खराब है, तो छोटी सी एक मिसाल दे दूं कि शरीयत में ये कितना बड़ा मसला। आपने देखा हमारे यहां किसी इंडिया पाकिस्तान के घर में कि बाप के मरते ही उसकी मीरास पाई पाई का हिसाब रखा गया हो कि किसका क्या हक बनता। मराजे कराम से पूछा जा रहा है, खुसूसन आयतुल्लाह गुलपायगानी की किताब में छपा हुआ मसला मौजूद, बाकी सारे मराजे का रिटर्न फतवा कि हम किसी मोमिन को बीमार था, अयादत के लिए गए, बीमार को देखने के लिए गए, और एक मरतबा उसको देखा, उससे बातचीत की, ऑफिस से लेट आए थे, ज़ोहरैन की नमाज कजा हो रही, हमने उससे कहा भाई मैं नमाज पढ़ लेना चाहता हूं, उसने कहा बिस्मिल्लाह मैं इजाजत देता हूं, तो नमाज शुरू की, और इधर हमने नमाज शुरू की, अभी एक ही रकत पढ़ी थी कि वो मर गया। फरमाया आपकी नमाज टूट गई, फौरन नमाज तोड़िए और नए सिरे से नमाज पढ़ी। भाई उसके मरने से हमारी नमाज क्यों टूटी? कहा नमाज की शर्त यह है कि जिस जगह नमाज पढ़ी जाए उसका मालिक राजी हो।
जब वो जिंदा था तो मालिक था, इधर उसकी सांस निकली वो मरा, अब वो मालिक ही नहीं रहा, अब उसकी इजाजत जो है इनवैलिड हो गई, बेकार हो गई, अब मालिक है उसके सारे वारिस। और अगर वारिसों में एक भी ना बालिग तो वो इजाजत भी दे दे तो बेकार, फौरन नमाज तोड़िए, बाहर निकल के कहीं और जाके नमाज पढ़िए। देखिए वक्त कम है इसलिए मैं बहुत सरसरी बात कर रहा हूं, लेकिन मीरास के मसले में हमारे यहां सबसे ज्यादा गुनाह होते हैं। आप पानी पी रहे, आधा पानी आपने पिया और घर वाला मर गया, बाकी आधा पानी पीना आपके लिए हराम। हुकूक मोमिन की कितनी अहमियत। मगर वेस्ट में आके तो आपको एक बात का ख्याल करना कि यहां पर चूंकि इनका लॉ इनहेरिटेंस इस्लाम से बिल्कुल मुख्तलिफ है, अगर आप वसीयत लिख के नहीं जाएंगे तो आप भी जुर्म में बराबर शरीक समझे जाएंगे। कि अगर यहां के लॉ से मसलन सारी जायदाद बीवी को मिल गई, शरीयत के एतबार से तो ऐसा नहीं। और मुझे नहीं पता यहां का लॉ क्या है, ये तो इंग्लैंड का लॉ है, ऑस्ट्रेलिया का लॉ, किसी ने मुझे बताया कि यहां कनाडा में ऐसा लॉ नहीं। लेकिन ये भी नहीं है कि वारिसों को मिले, लेकिन बहरहाल इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का लॉ ये कि अगर कोई आदमी मर गया और उसने वसीयत नहीं लिखी है तो उसकी सारी जायदाद उसकी बीवी को जाएगी। इसको सिर्फ रुपए में दो आने मिलते हैं शरण, जो एज ग्रुप मेरे पास है ना, मैं एग्जाम्पल वो दे रहा हूं, सारे बूढ़े बूढ़े लोग जैसे या मुझसे भी ज्यादा, तो रुपए में दो आने यानी आठवां हिस्सा, बाकी तो वारिसों का। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया दोनों जगह ना बेटे का हक है, ना बेटी का हक है, ना बाप का हक है, ना मां का हक, सारी जायदाद बीवी के पास जाएगी। और अगर आपको पहले से मालूम है कि मैं नहीं लिखूंगा वसीयत तो ये होगा आप पर वाजिब है वसीयत लिख के जाए। जब हमारे यहां इंडिया पाकिस्तान में ऐसा कोई लॉ नहीं है, मीरास शरीयत के हिसाब से तकसीम हो सकती, वहां पे इतने बड़े गुनाह हमसे हो रहे हैं, यहां तो एक दो लफ्ज सुन लीजिए कभी और काम आएंगे। वसीयत वाजिब ही नहीं है, औजब है। वाजिब के माने कंपलसरी, औजब माने सबसे बड़ा वाजिब। और इधर इमाम कहते हैं मोमिन पांच चीजों में जल्दी करता है। अच्छा पांचवी चीज क्या? पांचवी चीज है मैयत को दफन करने में। चुनाते जैसे ही अल्लामा तबरसी का इंतकाल हुआ, घर वाले समझे इंतकाल हुआ, एकदम जंप लगा के अपने मौजू पे आ गया हूं। जो कल नहीं थे वो अभी चकरा रहे होंगे कौन अल्लामा तबरसी है, हुआ क्या इनके साथ? हुआ यह कि इनको सख्ता हुआ, हार्ट बीट इनकी इतनी कम हो गई कि आजकल के इंस्ट्रूमेंट से तो शायद पहचान लिया जाता कि जिंदा। पुराने जमाने के हिसाब से देखा नब्ज बहुत ही स्लो है, हार्ट बीट बहुत ही स्लो है, नहीं पहचान सके डॉक्टर का मर चुके। अब वारिसों के जहन में हदीस थी कि जल्दी से जल्दी दफन करना, चुना के मैयत उठाई और ले जाके कब्रिस्तान में दफन की, मशहद का कब्रिस्तान, और घर वाले वापिस आ गए। अब जब ये कब्र में गए, कुछ गर्मी मिली, कुछ हालत ठीक हुई, दोबारा आंखें खोली, ओहो देखिए मरना बरहक है, लेकिन एक होता है अचानक मरना, एक होता है सिसक सिसक के मरना, एड़ियां रगड़ रगड़ के मरना। कब्र के अंदर अगर किसी को जिंदा दफन कर दिया जाए क्या करे, निकल तो सकता ही नहीं, मनोमिट्टी के नीचे खबर बनाई ऐसी जाती कि मुर्दा बाहर ना सके, इसलिए नहीं बनाई जाती है जानवर मुर्दे तक ना पहुंच सके, जो शरीयत का मसला। कैसे खबर का मुर्दा, इतनी कंजेस्टेड जगह, इतनी गर्मी आ गई आज खबर, जबकि मैं बहुत अवॉइड कर रहा था लेकिन इसमें मेरा कसूर नहीं है। अब खबर इतनी तंग, इतनी गर्म, इतना अंधेरा और जिंदा, क्या मौत आती होगी जो कब्र में जिंदा दफन हो जाता। हमारा सलाम हो उन सादात कराम को जिन्हें मंसूर है दवानकी ने बगदाद की तामीर में जिंदा दफन किया। एक अजीब जुमला मैं कह के एक अजीब ऐलान करूंगा, अगर कि ये ऐलान और ये जुमला मैच नहीं करते, वो ये कि जब मंसूर बगदाद बना रहा था तो उसने कॉन्ट्रैक्टर या बिल्डर से ये कहा था, ये घर नहीं बन रहा, पूरा सिटी, और उस जमाने का दुनिया का मोस्ट मॉडर्न सिटी बगदाद, उसने ये कहा था कि बगदाद बनाओ, और पहले जमाने के एतबार से सिटी में पहले सिटी वॉल बनाई जाती है, उसके बाद उसमें शहर बनाया जाता है, हर चीज प्लानिंग से चलती है। कहा ये सिटी वॉल जो बगदाद की बना रहे, एक बात का ख्याल करना, इसकी कंस्ट्रक्शन में पानी बिल्कुल इस्तेमाल ना करना, बिल्डिंग मटेरियल के लिए पानी चाहिए, लिक्विड चाहिए। कॉन्ट्रैक्टर या बिल्डर ने कहा कैसे हम बनाए इसको,
कहा कि इसमें सादात का खून जाएगा। अब मदीने के अंदर उसकी फौज का एक हिस्सा मदीने के अंदर रोज आना बिल्डर से पूछता, रोज तो नहीं, हर तीन महीने बाद या एक महीने के बाद, कि कितने इंसानों का खून तुम्हें चाहिए। वहां ऑर्डर जाते हैं कि 500 सादात गिरफ्तार करके भेज दिए जाए। एकदम से फौज जाती है, छापा मारती है, भाई को उठाया, बहन रोती रही, बाप को उठाया, बेटी फरियाद करती रही, बेटे को उठाया, मां सर पीटती रही, और गिरफ्तार करके बगदाद भेज दिया। यहां ये जेल में डाल दिए गए। रोज आना बिल्डर से पूछा जाता है, आज जो तुम्हें काम करना, मसलन आज 10 मीटर दीवार बनाना, कितना खून चाहिए होगा। अब एक आदमी के बदन में कितना खून है ये तो एक अंदाजा होगा। उसने कहा 50 इंसान चाहिए, 50 आ गए। 48 के खून से आज का काम हो गया। गर्दन काटी गई, कंटेनर्स में ब्लड जमा किया गया, 48 को काट की गर्दन काटी गई, उनके खून से आज का काम हो गया, 2 बज गए ना। कॉमन सेंस क्या कहती कि वो मंसूर कहे कि अच्छा इनको वापस ले जाओ, कल इनको लेके आना। नहीं, अजीब जुमला कहता। वो कहता है कि आज मैंने 50 की नियत करके इनको निकाला था राह खुदा में चैरिटी के लिए, 48 से काम चला जो 2 बज गए, मुझे नहीं चाहिए। नहीं, मैंने इस नियत जब कर ली कि इनको कुर्बान करना, तो कॉन्ट्रैक्टर ने कहा लेकिन मैं इसका क्या करूं 2 का। कहा कि ये दीवार बना रहे ना, इनको जिंदा इस दीवार में चुन दो। बगदाद की वो दीवार, जैसे फर्ज कीजिए कि एक इमामबाड़े को डोनेशन चाहिए था, कहा कि पंखा खरीदना, आपने $50 दे दिया, पंखा आया $40 का, वो वापस कर रहे हैं आपको $10। तो कुछ लोग ले लेंगे कि हाँ ठीक है, आपको पंखे की जरूरत थी, लाइए। कुछ कहेंगे नहीं, हमने तो अल्लाह की नियत से 50 निकाल दी, अब अगर 40 से काम चल गया, बाकी 10 भी हमें नहीं चाहिए, दे दिया, आप कहीं और इस्तेमाल कर लीजिए। ये जुमला जो मोमिन को कहना चाहिए, वो नहीं कहता लाओ वापिस लाओ, कुछ और भी बल्कि दे दो तो अच्छा है। ये जुमला मंसूर कह रहा है। और एक जुमला मैं आपको और सुना दूं, जो जुमला मोमिन कहता है अमल नहीं करता, मुतवक्किल कहता है अमल करके दिखा रहा। मुतवक्किल कौन खबीस है, जिसके लिए मौला ने एक बार एक जुमला कहा। मौला का एक बहुत मशहूर खुतबा बनू अब्बास के बारे में, मौला पहले से बता रहे हैं कि क्या होने वाला। बनू अब्बास मौला की शहादत के 100 साल बाद आए थे, 100 साल पहले मौला बता रहे कि खानदान बनू अब्बास आएगा, उसमें 1, 2, 3 इतने खलीफा होंगे, हर एक के बारे में एक एक जुमले में मौला कमेंट पास कर रहे हैं। फरमाया आशिरोहुम अकफुरोहुम, और इनका जो 10वां आएगा ना वो अकफुरोहुम, एक होता है काफिर, एक है सुपरलेटिव डिग्री, अकफुर सबसे बड़ा काफिर। कहा कि पूरे खानदान का सबसे बड़ा काफिर ये होगा जो 10वां, वो मुतवक्किल है। वो एक जुमला अक्सर कहता है। मैं बता रहा हूं कि जो चीज मोमिन को कहना चाहिए वो दुश्मन कह रहा, और जो दुश्मन को कहना चाहिए वो मोमिन कह रहा। अब मुतवक्किल अक्सर एक जुमला कहता था कि ऐ यजीद या लैतनी कुंतो माकुम फाफूजा माकुम, अरे ऐ यजीद काश मैं तुम्हारे जमाने में होता और तुम्हारी आर्मी को ज्वाइन करके हुसैन और औलाद हुसैन को कत्ल करता और पूरा सवाब ले जाता। जुमला मासूम ने हमको सिखाया, जब करबला वाले याद आए हमेशा कहा करो या लैतनी कुंतो माकुम, आए हबीब इब्ने मुजाहिर, आए मुस्लिम इब्ने औसजा, आए हिलाल इब्ने नाफे, आए बुरैरे हमदानी, आए जॉन गुलाम हबशी, काश हम तुम्हारे साथ होते। तो जो जिहाद तुमने किया है वो हम करते, ये हमें कहना चाहिए। हम कहते हैं उसके बाद करते क्या है, एक दाढ़ी भी नहीं रखते। जॉन हबीब बुरैर तुम्हारे साथ होते तो हम भी ये जिहाद में हिस्सा लेते, खुम्स देने को तैयार नहीं, हमारी औरत एक स्कार्फ पहनने को तैयार नहीं। जबानी कह रहे कि आपके साथ होते तो आप जैसा जिहाद करते। और उधर मुतवक्किल यजीद को याद करके कहता है कि आई यजीद या लैतनी कुंतो माक, काश मुझे तुम्हारा जमाना मिलता, मैं करबला में तुम्हारी आर्मी में होता। लेकिन वो काश कह के रह नहीं गया, उसने कहा अगर यजीद नहीं है तो क्या हुआ, मैं तो अपनी ड्यूटी पूरी करूंगा। यजीद ने इमाम मजलूम को शहीद किया, मैं कब्र इमाम को, मैं रोजा इमाम को शहीद करूंगा। वो खाली या लैतनी कह के खामोश नहीं रहा, उसने देखा कि आज
या लैतनी का मतलब क्या है? यजीद जैसा जुल्म करो। ये मुतवक्किल है ना जिसने करबला पर बैलों से हल चलाना चाहा, फरात के दरिया में डुबोना चाहा करबला को। पूरा एक लंबा वाकया है, मैं डर रहा हूं कि इसको अगर शुरू कर दिया तो आज की मजलिस वहां तक नहीं पहुंचे कि जहां मुझे पहुंचाना। देखिए एक मुतवक्किल है, या लैतनी कहता है उसके मुताबिक अमल करता। एक मोमिन है, या लैतनी कहता है इराक के शुहदा के लिए फातिहा तक पढ़ने को तैयार नहीं होता। मजलिस में ऐलान किया जाए तो फातिहा के लिए हाथ उठते हैं। इराक में रोज शहादतें हो रही। लेबनान के साहिबान ईमान के बारे में एक लम्हे के लिए नहीं सोचता। ये सब वही जिहाद तो कर रहे हैं जो करबला वालों का जिहाद। करबला करबला है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि करबला जैसा, रास्ता वही तो है ना, ये सब फॉलो कर रहे हैं हम, इनकी हेल्प तो क्या करें। एक इनके लिए दुआ, एक इनके लिए फातिहा पढ़ने को तैयार नहीं होते। वो मुतवक्किल बदतरीन इंसान जिसने दसवें इमाम को अपनी सवारी के आगे पैदल दौड़वाया, जिसने करबला में रोजा इमाम पे इतना बड़ा जुल्म अजीम किया, और जिसने तारीख इस्लाम में इतना बड़ा गुनाह किया कि ये तो उसके अपने सगे बेटे से बर्दाश्त ना हुआ। मौला की मुखालिफत बहुत हुई, मौला के खिलाफ प्रोपेगेंडा बहुत किया गया। मुतवक्किल ने शहजादी कौनैन पर ऐसी तोहमतें अपने दरबार में लगाई, ये इससे पहले किसी दुश्मन ने भी शहजादी की शान में ऐसी गुस्ताखी ना की जो सबसे बड़ी गुस्ताखी हमें मिलती है, वो भी छोटी नहीं है। ये किसी ने कह दिया था कि फातिमा तुम झूठ बोल रही हो पैसे की लालच में। यह सदमा फातिमा से बर्दाश्त ना हुआ। 9 रबीउल अव्वल और 10 रबीउल अव्वल की तकारीर में कुछ तफसील आई बस। मगर अब मैं कैसे, मैं मेंबर में कह नहीं पा रहा हूं, इसने इस्मत सैयदा पे ऐसे हमले किए कि बेटे से बर्दाश्त ना हुआ। उस जमाने के सारे वो उलमा जो मुतवक्किल जैसे हैं उनको भी फतवा देना पड़ा ये वाजिबुल कत्ल, बेटे ने अपने हाथ से बाप की गर्दन काटी, इतना जालिम। लेकिन बात क्या बता रहा कि अगर मैं यजीद की हिमायत कर रहा हूं तो जबानी नहीं, मुझे वो करना है जो यजीद ने करके दिया। मोमिन अगर हक की बात कर रहा है तो खाली जबान, आगे कुछ नहीं। इसी तरह असल बात तो मंसूर से चली थी। मैं थोड़ा थोड़ा जरा सा पैरेलल हिस्ट्री याद दिला देता हूं कि अलग से तो कभी मुतवक्किल पे मजलिस पढ़ने का मौका नहीं मिलेगा। लेकिन मंसूर, मैंने जो राह खुदा में निकाल दी थी तो वापिस नहीं लेना। अगर 48 सादात के खून से बगदाद बन गया है आज जितना आज का काम, तो दो वापिस नहीं चाहिए। दे दिया सो दे दिया, इन्हें जिंदा दीवार में चुन लो, क्या गुजरी होगी इनके ऊपर। एक ही तो वाकया मिलता है कि एक बार 15 या 16 साल का इतना हसीन और जमील सैयद लड़का है, यानी बच्चा है अभी, जिस सिपाही से कहा गया था कि इसे जिंदा दीवार में चुन लो, वो रो दिया। आज ही रात को आया, अभी दीवार ताजा ताजा है ना, जल्दी से दीवार तोड़ के इसको निकाला और दीवार बंद कर दिया। कहा कि मेरा भी तुम्हारा जैसा बेटा है, मुझसे तुम्हारी ये मौत बर्दाश्त नहीं हो रही, चले जाओ। उसने हाथ जोड़ के कहा सिर्फ एक काम कर दो, मेरी मां मेरे गम में पागल हो रही होगी, मैं बालों की एक लठ देता हूं, ये जाके मां को दिखाना, कहना तेरा बेटा सही और सालिम। मैं मदीने नहीं जा सकता हूं। ऐसे ऐसे मजालिम सादात ने बर्दाश्त किए, और आज जो हमारे बरादर मोहतरम फरहत मूसवी साहब कह रहे, मसाला खाली वहां का नहीं है, आज यहां तक बात आई है कि सैयद का एहतराम क्या चीज होती है, सैयद को क्या सुरखाब के पर लगे हैं, कोई नहीं हम उनसे बेहतर है। जो लोग ये कहते हैं, आपको बखूबी मालूम है कि कुछ मजमे का ऐसा हिस्सा जो जानता है कौन लोग ये कहते हैं। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो लॉजिक और मंतिक से नहीं समझाई जा सकती। लोग तो कहते हैं ये बताइए वाजिब है कि नहीं है। कुछ बरकतें ऐसी मिलती हैं जो आपके बुजुर्ग किया करते थे, वो वाजिब और मुस्तहब के चक्कर में नहीं पड़ते। दो राह खुदा में और फिर देखो अल्लाह कैसे देगा। वाजिब तो ये भी नहीं है जो अभी ऐलान हो रहा, अब एक ऐलान हो रहा है आपको रोक के, मुझे रोक के, ये हुसैनिया पासमोर
68 दिन से तो ये मजलिसें हुई, 2 दिन महफिल होंगी 70, फिर एक जश्न मैं पढ़ रहा हूं 1 अप्रैल को। संजीदा ऐलान लीजिएगा, ये अप्रैल फूल नहीं, और असल में एक जश्न होगा 8 अप्रैल को, और ये सिलसिला रहेगा। या तो ये कहिए कि जैसा कि जैदी साहब ने कहा, दीन का काम इज्तिमाई काम है, हर एक को अपना अपना हिस्सा शामिल करना, और या फिर वो जो मैं अक्सर कहता हूं कि शब आशूर जब आका हुसैन ने चिराग गुल किया, आका जाओ और फिर चिराग रोशन किया, अब साहब ने इसके बाद अपने अपने कमेंट्स किए, उनमें से एक साहबी का एक जुमला, क्या हुसैन मैंने तेरे नाना का जमाना देखा है, मैंने तेरे बाबा का जमाना देखा, तू जो कह रहा है सही कह रहा, तुझे हमारी कोई जरूरत नहीं, हमें तेरी जरूरत है, ठोकरे मार के निकालेगा तब भी हम यहां वापिस आएंगे, ना किसी हुसैनियों को आपकी जरूरत है ना किसी आजादारी को, ये तो हमारी जरूरत है कि हम इसमें हिस्सा लें। जब तक कि हमारे बुजुर्ग वाजिब और हराम और मुस्तहब की इस्तेलाह में पड़े बगैर नेकियां करते थे, उनको कैसी कैसी बरकतें मिलती, और आज मिलियनर को भी देखा है कि वो जब तक स्लीपिंग पिल नहीं लेता या कोई ट्रैंकुलाइजर नहीं लेता उसको नींद नहीं आती। ये होता है बरकत और गैर बरकत का फर्क। इस वक्त मुझे अपनी तकरीर रोकना, इसलिए कि वॉलंटियर हजरात आपकी तरफ आ रहे हैं, और वो आप हजरात सिर्फ ये याद दिला रहे हैं कि अगर कुछ हिस्सा आप इस सफे अजा में लेना चाहें, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जो यहां देगा वही सफे अजा में हिस्सा लेने वाला, हो सकता है आपने कहीं और भी हिस्सा लिया, लेकिन एक मौका आपको ये भी मिल रहा, आप इस मौके से फायदा उठाइए। बाकी मोमिनीन इस दौरान एक 2 मरतबा दुरूद भेज दें, फिर मैं घड़ी को देखूं कि सही है कि गलत। सारी घड़ियां तो खराब नहीं हो सकती, ये ठीक है, लेकिन चल तो रही है ना, ये भी और वो भी ठीक है। आज बुध जुमेरात जुमा हफ्ता इतवार 5वीं मेरी तकरीर, आज मौजू शुरू होने जा रहा है जब मैं बिल्कुल इख्तितामी मराहिल में, इसलिए मुझे जरा सी जल्दी है। ये वॉलंटियर्स भी अपना काम कर रहे हैं और मैं भी अपना बयान शुरू कर रहा हूं। मेरे बयान की वजह से जो लोग देना चाह रहे हैं कुछ डोनेशन, वो अपना हाथ ना रोकें। लिखवाना ये जरा सा अच्छा नहीं है, हाँ जो बाद में देना चाहें वो बाद में दे सकते हैं। लेकिन ये सारी बात ज़िमनन इस में आ गई कि जिंदा दफन हो जाना कितना बड़ा अजाब होता। अल्लामा तबरसी जिंदा दफन हो गए, एक अजीम मर्जे, तारीख तशय्यो के एक बहुत अहम दौर के मर्जे। अल्लामा तबरसी का जमाना वैसे एक एतबार से बहुत अहम था। अच्छा ये बता दूं कि आज से 20 साल पहले मशहद मुकद्दस में जब वो रोड जो थी एक्सटेंड की जा रही थी, तो मजदूरों की गलती से इनकी बाद वाली कब्र, वो पहली वाली नहीं जिसका वाकया चल रहा, वो कब्र नहीं, बाद में जब आकान मरे वो कब्र खुद गई, खुल गई, ये अभी की बात है 20 साल पहले, और ये कब्र में इस अंदाज से लेटे नजर आए 700 साल के बाद, 800 साल के बाद, जैसे कोई अपने कमरे में बिस्तर पर लेटा होता। अभी अभी की बात 20 साल पहले की, यह अल्लामा तबरसी कब्र में जिंदा दफन होगा। लेकिन थिंक पॉजिटिव में यह भी एक हिस्सा था कि बजाहिर यहां से निकलने का कोई रास्ता नहीं है, मगर खुदा तो है ना, रास्ता तो वो बनाता है, चुना के इन्होंने अल्लाह से एक मन्नत मानी, परवरदिगारा अगर तूने मुझे इस मुसीबत से नजात दिला दी तो मैं तेरी किताब की खिदमत करूंगा। यह एक मन्नत मानी कि मैं कुरान की खिदमत करूंगा, और उसी के नतीजे में वो किताब लिखी जो मजमौल बयान के नाम से, कल मैंने बताया कि आज भी शियों की सबसे बेहतरीन तफासीर में से एक, वन ऑफ द बेस्ट। अब हुआ क्या कि रात का वक्त आया, पुराने जमाने में कफन बड़ा कीमती होता था, जैसे ही इत्तला मिलती थी कि कोई आदमी मर गया, कफन चोरों का एक नेटवर्क होता था, वो यही देखते रहते थे। जैसे कराची में यहां भी होगा कि पहली तारीख जब लोगों को तनख्वाह मिलती,
या तो बैंक बैंक से मिलती होगी, वहां तो सैलरी कैश मिलती है। जितने भी जेब कतरे या पॉकेट मारने वाले हो सब बसों में चढ़ जाते हैं। जितने पॉकेट पहली तारीख को काटे जाते हैं या हजरे अस्वद को भूसा देते वक्त काटे जाते हैं, वो बात का टॉपिक है। अभी तो बात हो रही, पता चला कि आज एक नई खबर बनी है, कफन चोर, वो आ गया कफन चुराने की। और उसने पूरी कब्र तो नहीं खोदेगा, एक होल किया कब्र में, क्या कब्र और कफन, वो टेक्निक होती है उनको कि किस तरह दो उंगलियों में कफन दबा के खींचेंगे पूरा कफन आ जाएगा। चुनाचे उसने अपना हाथ डाला कि कफन निकालना। अब ये कई घंटों से कब्र में, आंखें अंधेरे में देखने की भी आदी, एक होल हुआ है तो रोशनी भी आ रही, जैसे ही देखा एक हाथ आया इन्होंने झट से हाथ पकड़ लिया और वो चोर चकरा के रह गए। आज तक ऐसा नहीं हुआ कि कफन को चुराने के लिए कब्र में हाथ डाला और मुर्दा चिमट गया, एकदम से इन्होंने हाथ पकड़ा, चोर सटपटा गया, घबरा गया, अब वो अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रहा। वो है जवानों ताकतवर, ये है इस वक्त बुढ़ापे की मंजिलों में, लेकिन डू और डाई वाली कैफियत, इनको पता है कि ये हाथ चला गया फिर कोई उम्मीद नहीं, पूरी ताकत के साथ उस हाथ से चिमटे हुए। वो तो कहिए कफन चोर था, यानी कब्रों में आता जाता था, कब्रिस्तान के माहौल से फेमिलियर था, नया आदमी होता तो वहीं पट से गिरता खुद भी मर जाता, इनकी क्या मदद करता, लेकिन चोर था, ये उसका काम था। गसाल इतना नहीं डरते मैयतों से, डॉक्टर इतना नहीं मरते डरते मैयतों से, कफन चोर नहीं डरते। थोड़ी देर में रियलाइज हुआ कि भाई ये तो कोई और ही स्टोरी, कोई जिंदा आदमी लगता, और ये हाथ पकड़ के कह रहे हैं कि मुझे यहां से निकालो और मैं तुम्हें इतना दूंगा कि जिंदगी में जरूरत ही ना पड़ेगी कफन चोरी करने की। खैर कफन चोर था लेकिन आए, बहरहाल इंसानी जिंदगी की अहमियत को जानता था, कब्र खोद के निकाला। कई घंटे रहे, चुनाचे कंधे पे उठा के इनको घर ले गए। इन्होंने उसका एहतराम भी किया, उसके उसने तौबा अलग की वो अलग मसाला, लेकिन इसके बाद घर आए और जब तफसीर मजमूल बयान मुकम्मल की और ये तफसीर लोगों के पास पहुंची और पता चला कितना बड़ा काम हो गया है, तब इनकी समझ में आया कि वो जो खुदा ने मुझे कब्र में जिंदा दफन करवाया था, आम हालात में मेरे पास टाइम ही ना होता, इतनी मसरूफियत, टेक पॉजिटिव, कब्र में जिंदा भी दफन हो जाओ तो वहां भी आज 6 रबीउल अव्वल की मजलिस याद रखना, वहां भी यही सोचना, थिंक पॉजिटिव, इसमें यकीनन अल्लाह ने मेरे लिए कोई ना कोई बेहतरी की। हर चीज हर मसाले का इस्लाम ने यह हल बताया, सिवाय इसके कि गलती या मुसीबत अपने किसी गलती की वजह से आई हो, जिसका मजीद थोड़ा सा बयान कल आएगा। मगर थिंक पॉजिटिव में टॉप ऑफ द लिस्ट जो चीज आती वो है जुहूर इमाम की ताखीर। सुबह से शाम तक हम कहते हैं मौला अलजल अलजल अलजल, और फिर भी दुआ कबूल नहीं होती। इसके दो रीजन, एक रीजन यह है कि दुआओं में टकराव होता, ये जुमले की वजाहत कल सुनिएगा। हम कहते हैं मौला अलजल और इमाम खुदा से कहते हैं खुदा बंदा, ताखीर और ताखीर और ताखीर। हम अलजल कहते हैं इमाम को अपने फायदे के लिए बुलाने के लिए, और क्या हमें इमाम से इंटरेस्ट है, नऊज़ु बिल्लाह कि हम कहेंगे जल्दी आइए, नहीं हमारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, हमें सोना और चांदी मिल जाए, हमारे लिए दुनिया की हुकूमत। और इमाम कहते ताखीर ताखीर ताखीर, वो हमारे फायदे के लिए, क्या ऐसा ना हो कि हम बुला रहे हैं और पता चले कि पहले यजीद ना मारा जाए, पहली तलवार हमारी गर्दन पे चल जाए। वरना अगर इमाम की दुआ ना होती, जो इमाम की दुआ है कि मैं देर से आना चाहता हूं, तो रिवायतें अगर आप देखिए, निशानियां देखिए जुहूर की, तो अब इससे ज्यादा कौन सा जमाना जिसके लिए ये निशानियां चाहिए होंगी। मसलन एक निशानी, और ये निशानी मैं इसलिए भी बता रहा हूं कि एक ऐसा बस ये आखिरी आखिरी मरहला है, मुझे पता है कि आज यकीनन छुट्टी का दिन है लेकिन कल वर्किंग डे, तो ये जो मेरी जरा लंबी मजलिस हो गई ये बिल्कुल आखिरी मरहल में हूं, कल और परसों दो दिन में यह मौजू मुकम्मल होगा। और आखिरी दिन तो जरा चटपटा उन्वान होता है, वो शायर लेंगे, मैं नहीं, मैं तो पिछली तकरीर लोगों को अब तक याद है, मौलाना हम आए थे किसी और को सुनने के लिए, आपने तो हम ही की खिंचाई कर दी। याद है ना मैंने कहा था कि पहला आदमी जिसने तारीख इस्लाम में दाढ़ी मंडवाई थी,
और इस दफा भी कहूंगा, अभी से बता रहा हूं वेनिसडे के दिन। अच्छा खुलासा ये सुनिए कि एक सवाल ऐसा जो मर्जियत के हवाले से अच्छे खासे पढ़े लिखे लोगों को कंफ्यूज करता, यानी जो लोग मराजे के फेवर में, जो मर्जियत के इंस्टीट्यूशन की अहमियत को समझते हैं, जो किसी मर्जे की तौहीन नहीं करना चाहते, लेकिन एक सवाल उनसे भी जवाब समझ में नहीं आता, यह प्रॉब्लम उनको भी डाइजेस्ट नहीं होता है, उसका जवाब भी मुख्तसर इसमें बहुत छोटी सी एक रिवायत, ताकि एटलीस्ट इमाम जमाना के हवाले से हमारा मौजू जरा कुछ आगे तो बढ़े, जो दो दिन से एक जगह रुका हुआ। मर्जियत के हवाले से वो सवाल जो सिंसियर लोगों को भी परेशान करता कि सब समझ में आ गया, ये समझ में नहीं आता। कुरान एक, हदीस एक, कौले इमाम एक, फतवे दो क्यों? और दो फतवे भी ऐसे कि कभी कभार तो होता है एक कहता है वाजिब तो दूसरा कहता है हराम। बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल चांद की, एक मर्जे कहता है आज रोजा रखना वाजिब है, दूसरा कहता है आज हराम है, ये क्यों होता? ये अच्छे लोग भी, रिलीजियस और पायस लोग भी नहीं समझ पाते। अब इसका जवाब तो बहुत लंबा है, लेकिन वन ऑफ द रीजन ये भी कि कभी कभार किसी हदीस या आयत के इंटरप्रिटेशन ऐसा जमाने के साथ बदलता कि जो चीज आज हम समझ रहे हैं ये कुरान के माने होंगे, 10 साल बाद पता चला ये नहीं वो माने। जिसकी एग्जाम्पल मैं दे सकता हूं रब्बुल मशरकैन व रब्बुल मगरिबैन से, लेकिन यही रिवायत को क्यों ना बता दूं, ज़ुहूर इमाम की कंफर्म्ड साइंस में से एक साइन यह है कि आखिरी जमाने में गिना और मौसीकी का रवाज बहुत बढ़ जाएगा। जो जुमला रिस्क हलाल और हराम के बारे में, वो तो रिस्क हलाल के बारे में सिर्फ एक हदीस में आया, गिना के बारे में तो तकरीबन हर हदीस में यह बात रिपीट हुई। रिस्क हलाल के बारे में ये कि आखिरी जमाने में अगर कोई आदमी हलाल का एक दिरहम कमाना चाहेगा नहीं कमा पाएगा, और हराम नहीं चाहिए 70 दिरहम हराम के खुद से चल के तुम्हारे पास आएंगे, नहीं चाहिए फिर भी वो मिल रहा, और एक दिरहम हलाल का चाहिए वो नहीं मिलके दे रहा। गिना के हवाले से भी यही बात, भाई हमें नहीं सुनना गाने, जिनको गाने सुनना है जो माइकल जैक्सन वाली नस्ल है हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं, नहीं सुनना है फिर भी सुनना पड़ेगा। आज से 20-25 साल पहले, 40 साल पहले जिनको वाकान गाना सुनना होता था, जो बगैर गाने के रह नहीं पाते थे, उनके लिए भी इजी नहीं था गाना सुनना। स्पेशल इलाके होते थे, रेड लाइट एरिया जो आजकल कहलाते हैं, वहां जाना पड़ता था, रात के वक्त जाना पड़ता था, छुप छुप के जाना पड़ता था। एक नस्ल पहले पूछिए लोगों से, अपने बुजुर्गों से, अगर थप्पड़ खाने की हिम्मत है, लेकिन बहरहाल एक जनरेशन पहले हराम का दिल चाह रहा है लेकिन इतना मुश्किल है, और आज यह है कि नहीं चाहिए हमें हराम, हमें कोई शौक नहीं है म्यूजिक का, लेकिन आपको सुनना पड़ेगा। बस में जाएं, कोच में जाएं, प्लेन में जाएं, ट्रेन में जाएं, रेस्टोरेंट में जाएं, बार्बर के पास जाएं, कर्ज ये कि जहां भी जाएं, ये जो माहौल है ना, ये कई तरीके से रिवायतों में आया। उसमें फिर एक रिवायत आई कि पीक पर पहुंच जाएगी ये चीज जिसके बाद इमाम को आना, जब खाने खुदा से गाने बजाने की आवाजें बुलंद होंगी। अच्छा अब हमने ये हदीस आज से 40 साल पहले पढ़ी, उस वक्त हमने इसका एक इंटरप्रिटेशन लिया। मक्के में 1980 तक मक्का सिटी में गाने के कैसेट की कोई दुकान नहीं खुल सकती, जैसे आज भी किंगडम में सैनोमा कोई नहीं है सिवाय दम्माम के आरामको के एरिया में, लेकिन उस वक्त पूरे मक्के शहर में गाने की कोई दुकान नहीं थी। हमारे सामने पहले हज में गाने की पहली दुकान मक्के में खोली, हमने कहा देखिए ये वो हदीस, क्योंकि उस वक्त हमने यही सोचा था कि मक्के में गाने की दुकान जो खाने काबा से कोई 10 किलोमीटर दूर थी, 10-15 साल के बाद वो गाने की दुकान बढ़ते बढ़ते फिर ये फासला कम हुआ, 5 किलोमीटर के रेडियस में नहीं खुलेगी दुकान, उसके बाद खुल सकती है गाने की दुकान, फिर फासला कम हुआ 3 किलोमीटर का रेडियस, 1 किलोमीटर, फिर वो वक्त आया कि जो मक्का टावर जो हिल्टन होटल बिल्कुल बाबे फहद के सामने, जहां वो KFC है जिसको लोग पहले देखते हैं खाने काबा बाद में, वो जो है ना वहां गाने की दुकानें खोली, ये तो बिल्कुल हरम के सामने। आप अभी हरम से निकल के जूतियां संभाल रहे हैं और गाने की आवाज आई, हमने देखी है, मैं खुद अपनी बात कर रहा हूं, 74 से लेके 2006 तक की तकरीर में एक ही हदीस के मीनिंग मुझे बदलना पड़े,
वो मेरी गलती कह लें या हदीस के इंटरप्रिटेशन का फर्क कह लें, हमने कहा ये आ गया। लेकिन पिछले 2 साल से जो हज में हमें प्रॉब्लम आ रहा, अब वो हदीस समझ में आ रही है कि जब ये कहा गया खाना काबा से गाने की आवाज बुलंद होगी, और एक जुमला कह दूं कि ये जो खाना काबा से गाने की आवाज बुलंद हो रही है, इसमें सऊदी हुकूमत का कोई कसूर नहीं। साहिबान ईमान, हम ये समझ रहे थे कि हदीस में जो आ रहा है ना, तो ये जो वहाबी हुकूमत है ये करेगी ऐसी गलती। अब मोमिन कर रहे हैं, और वो क्या, हम गए खाने का, पिछले साल गए, इस साल वो रिपीट देखा, वो क्या गए वहां पे, बड़ा जोश एक्साइटमेंट होता है आदमी में। हम हजरे अस्वद को चूमने के लिए भागे, पहुंचे हजरे अस्वद के करीब, हम मुल्तजम को पकड़ने के लिए भागे, रिवायत है कि मुल्तजम को पकड़ना ऐसा है जैसे जन्नत का दरवाजा पकड़ लिया। हम हतीम में पनाह लेने के लिए भागे, हम वो जगह ढूंढते रहे जहां चौथे इमाम सईफा कामिला की दुआ पढ़ते थे, वो गोल्डन ड्रेनेज पाइप के बिल्कुल नीचे। हम मुस्तजाब पे पहुंचे जहां दीवार शक हुई थी फातिमा बिन्त असद के लिए, और पैगंबर अपने तवाब के हर चक्कर में अपनी बॉडी को उससे मस करते थे। जहां जहां पहुंचे हम या अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह गुनाह दुआए तौबा मौला की दुआ पढ़ रहे, और दाएं और बाएं से इंडियन गानों की आवाज बुलंद हो रही। कौन ये इतना बेहिस मुसलमान जो मोबाइल फोन ले जाता है, तो पूरी एक इंडस्ट्री है ना कि मोबाइल फोन के अंदर अब आप पूरे इंडियन फिल्मों के गाने जो है उसको डाउनलोड कीजिए, घंटी बजेगी इंडियन गाना सुनिएगा आप। अब देखिए ये हर जगह का मसला, बस में भी होता है बराबर वाला, प्लेन में भी होता है जब मोबाइल की इजाजत मिल जाती है, ये घरों में भी होता है, ये बाजारों में। लेकिन खाने खुदा का पर्दा सऊदी हुकूमत नहीं चला रही है गाना, ये मोमिन आले मोहम्मद का शिया इतना बेहिस, कम अज कम इतना तो कर लो ना कि खाने खुदा की जियारत हज और उमरे के लिए जा रहे, इसमें अपनी एक मोबाइल की टोन को चेंज कर लो। ये तो नहीं है ना कि अगर एक बार नई टोन ली तो पुरानी नहीं आ सकते, फिर जाके गाने सुन लेना। पूरे पूरे चार्ट पाकिस्तान की दुकानों में लगे होते हैं ना कि ये वाला गाना डाउनलोड कराना है, कि ये वाला, कि ये वाला, कि ये वाला। कम अज कम इतना करो कि हज और उमरे में तो इसका ख्याल करो। चले वहां भी आप कह रहे हैं कि जी मौलाना हर वक्त हम हज नहीं करेंगे, इबादत करके बाहर होटल में तो आएंगे, वहां तो हमें गाना चाहिए। कम अज कम हरम में जाओ तो रिंगर ऑफ कर दो। ये तो मैं इसलिए कह रहा हूं कि हदीस में खाने काबा का लफ्ज है, जो हमने अपने कानों से सुना, आंखों से देखा, मोमिन अहले बैत की जेब से। ना हजरे अस्वद में आप चैन से खड़े हो सकते हैं, ना मुल्तजम पर, ना मीजाब रहमत के नीचे दुआ मांग सकते हैं जहां चौथा इमाम दुआ मांगता था, ना दीवार शक होने की जगह की आप सही जियारत कर सकते हैं। जियारत करने जाएंगे तो दाएं बाएं से गाने सुनना पड़ेंगे। मुझे याद है पिछले साल एक बार सऊदी हुकूमत ने सख्ती की थी, मोबाइल को ऑफ करके रखो, सारे मोमिनों ने हंगामा किया, देखो कैसी जालिम हुकूमत। लेकिन मैं तो इससे ज्यादा जहां खून के आंसू रोया, ये तो फिर भी रिवायत में आया था कि जुहूर इमाम की यकीनी निशानी है खाने खुदा से गाने की आवाजें बुलंद होना, मोबाइल की शक्ल में हमने ये रिवायत देख ली। लेकिन खाने खुदा के विद ड्यू रिस्पेक्ट, इससे ज्यादा जो मुझे दुख हुआ, रोजा रसूल के करीब पहुंच के या रसूल अल्लाह कह रहे हैं और बराबर से गाने की आवाज आ रही, जन्नतुल बकी में सुबह और शाम को मर्दों के लिए कब्रिस्तान खोला गया, ये कब्र सैयदा है, वह कब्र हसन मुश्तबा है, और गाने की आवाज बुलंद हो रही है। मैं कह रहा हूं बेहिसी की हालत देखिए, रिंगर ऑफ करने में कितनी देर लगती है, दोबारा ऑन कर लीजिएगा गेट से निकल। तो मोबाइल एक शो मारने का तरीका भी आजकल दुनिया में बन गया है ना। लेकिन जन्नतुल बकी में शहजादी की कब्र, हसन मुश्तबा की कब्र, वहां भी मोमिन को एहसास नहीं है। खाने खुदा तो मैंने इसलिए कहा कि वो रिवायत का जुमला, वरना उससे ज्यादा खून के आंसू रोए हम जब रोजा रसूल पे ये देखा, जब कब्र सैयदा पे ये मंजर देखा, चार मासूमीन की कब्रें हैं और वहां भी मोमिन, और भी लोग हैं। लेकिन मैं कहता हूं दूसरे लोग अगर एहतराम न करें काबे का और रोजा रिसालत का, तो समझ में आता है हम अगर एहतराम न करें। देखिए हम जिंदा हैं इसलिए नहीं कि सांस ले रहे हैं, हम जिंदा हैं इसलिए नहीं कि खाना और पानी हम इस्तेमाल करते हैं, हम जिंदा हैं इसलिए कि हम आजादारी करते हैं।
ये दुनिया के दूसरे लोग हैं जो हवा की वजह से, गिजा की वजह से जिंदा रहते हैं। हमें आप हवा और गिजा दीजिए और अजादारी से रोक लीजिए, हमारी हालत पानी से निकली हुई मछली की तरह होगी, तड़प के मर जाएंगे। और अजादारी हमको दे दो, चाहे हमारी गिजा रोक लो, चाहे हमारी हवा रोक लो, यानी ऑक्सीजन। यही तो दुनिया देख रही है, 1400 साल से इनकी गर्दनें काट रहे हैं, ये खत्म ही नहीं होते और ताकतवर हो रहे हैं। इसलिए कि तुम हमारी गर्दन काट रहे हो, हमारी जिंदगी गर्दन कटने में आई नहीं, हमारी जिंदगी अजाय हुसैन में। और हुसैन उसका नाम है जिसने मदीना छोड़ दिया कि मैं नहीं चाहता मेरी वजह से नाना के शहर की बेहुरमती हो, और जिसने मक्के में हज इनकम्प्लीट छोड़ दिया ये कहते हुए कि मुझसे ज्यादा हज का शौक किसे होगा, लेकिन मैं अपना हज कुर्बान करता हूं एहतराम खाने काबा पर, मेरी वजह से खाने काबा के सहन में खून रेजी ना हो। मोबाइल इमाम जमाना, मोमिन के हाथ निशानी पूरी होना, और समझदार के लिए इससे पहले का जुमला काफी। इन मोमिनों को देखकर इमाम कहते होंगे खुदा वंदा मेरे जहूर में ताखिर कर दे, बाकी बातें कल। लेकिन मुझे मालूम है कल और परसों वर्किंग डे, कल तो मुझे चौके दो मजलिसें मुतवातिर पढ़ना, यहां और यहां के बाद बाब ज़हराम, इसलिए कल की मजलिस बिल्कुल वक्त में खत्म होगी। दिन ही कितने बचे, कल मुझे पाबंदी करना, बस ये देखिए एहतराम, काबे का एहतराम दुनिया की कोई कौम नहीं जानेगी, सिर्फ हुसैन का आजादार जानेगा। ये वो काबा है जिसकी हुरमत को बचाने के लिए मेरे आका ने हज को इनकम्प्लीट छोड़ दिया। रोजा रसूल के एहतराम को दुनिया की कोई कौम नहीं जानेगी, सिर्फ हुसैन ही जानेगा। अल्लाह के रसूल का नवासा मदीने में बैठ के जिहाद करता तो शायद ज्यादा जाहिरी कामयाबी होती, मगर नाना के रोजे का एहतराम खत्म हो जाता। इसलिए कहा कि ये एहतराम की खातिर हुसैन करबला के मैदान में जाने को तैयार। और फिर मैंने जुमला कहा, ये लफाजी नहीं है, ये ऑरेटरी नहीं है, ये तारीख की हकीकत है जो सानिया ज़हरा ने बताई। कौन सी हकीकत? सांस लेने की वजह से हम जिंदा नहीं है, ग़िज़ा की वजह से जिंदा नहीं है। जरा सोचिए, वो वक्त आ गया कि यजीद कहता है मैं आपको रिहा करता हूं, जिंदा ने शाम में मेरा मौला सज्जाद। यजीद का पैगाम आया कि आपको बुलवाया, ज़ैनब लिपट गई, सज्जाद मैं तुझे अकेले न जाने दूंगी। करबला में भैया से वादा किया था, और इससे पहले दरबारे यजीद में कितने मुश्किल मराहिल आए थे जो ज़ैनब ने सज्जाद की जान बचाई। सज्जाद ने कहा फूफी अम्मा, लेकिन आज जिस मकसद के लिए मुझे बुलाया गया वो कोई और मकसद है, आज आप बेफिक्र रहिए। बस इमाम ने कह दिया ज़ैनब के लिए काफी। दरबार में आए, आज यजीद का अंदाज बदला हुआ है, खड़े होकर इस्तकबाल करता, बराबर की जगह में कहता ये फर्जंद रसूल मेरे बराबर बैठी है। हाय साल गुजर गया लेकिन सज्जाद, कल मैंने रबाब के लिए कहा था कितने साल गुजर गए लेकिन ऐसा लग रहा है तीरों से छन्नी लाशें आंखों के सामने, और आज सज्जाद के लिए कहता हूं यजीद ने तख्त में जगह खाली की, आइए मौला, फर्जंद रसूल मौला तो नहीं। सज्जाद की निगाह तख्त पर पड़ी, आंखों से आंसू जारी हुए, चंद कदम पीछे हट गए। यजीद मैं इस तख्त में कैसे कदम रखूं जिसके नीचे मेरे बूढ़े बाबा का कटा सर लाके रखा गया। हाँ ये गैरतमंद बेटा उस तख्त में कदम रखने को तैयार नहीं है। यजीद कहता जो हुआ उसको भूल जाइए, मैं आपको रिहा कर रहा हूं। मौला ने कहा जब से करबला में मेरा बाबा मारा गया बगैर फूफी ज़ैनब के मशवरे के मैंने कोई काम नहीं किया, फूफी से जाके पूछूंगा, अगर फूफी इजाजत देंगी तो हमें रिहा होना है। ज़ैनब ने सुना कहा सज्जाद हमारी तीन शर्तें हैं, अगर यजीद मानता है तो ठीक है वरना हमें रिहा नहीं होना है। दुनिया की हिस्ट्री में आपने कभी देखा है फाते शर्त लगाता है कि मफतू शर्त लगाता, जीतने वाला शर्त लगाता है कि हारने वाला शर्त लगाता? हमेशा जीतने वाला कंडीशन करता है और हारने वाला हर कंडीशन को एक्सेप्ट करता। यजीद कोई शर्त नहीं लगा रहा, ज़ैनब शर्त लगा रही है और यजीद हर शर्त को मान रहा। पहली शर्त क्या? पहली शर्त ही तो मेरे जुमले की वजाहत है। अभी चंद दिन पहले इसी जिंदा निशान में
सज्जाद ने जैनब को बैठ के नमाज पढ़ते देखा था तो घबरा के कहा था, फूफी अम्मा आप तो शामे गरीबा भी ना बैठी, आज ये क्या दिन आ गया कि आप बैठ के नमाज पढ़ रही हैं? कहा बेटा, आने वाली खिजा खाना और पीना इतना कम होता कि मैं अपना हिस्सा बच्चों को दे दे देती, जिसकी वजह से आज कमजोरी की वो कैफियत है कि अली की शेर दिल बेटी से नमाज में नहीं खड़ा हुआ जा रहा, जो सारी रात जले हुए खेमे की चौक को लेके पहरा दे चुकी है। क्या पता चला इस जुमले से, जैनब भूखी भी है, जैनब प्यासी भी है, जैनब का घराना भूखा भी है, जैनब का घराना प्यासा भी है। कॉमन सेंस क्या कहती है, पहली शर्त ये लगाना चाहिए थी हमारे बच्चों के लिए खाने और पानी का इंतजाम किया जाए, नहीं कहा पहली शर्त है हमें यहाँ एक मकान लेके दिया जाए जिसमें हम अपने लुटे हुए घर का मातम कर सकें। जैनब ने बताया मैं प्यासी हूँ, लेकिन मेरी प्यास पानी नहीं है, मेरी प्यास आंसू है। जैनब ने बताया मैं कमजोर हूँ, लेकिन मेरी ताकत खाना पीना नहीं है, मेरी ताकत मेरे मजलूम भाई का मातम है। और दूसरी शर्त यह है कि हमारे तबर्रुकात वापस किए जाएं, और तीसरी शर्त यह है कि शहीदों के कटे हुए सर, आज हर शर्त मान रहा है, मकान लेके दिया गया, अब एक बार लूटे हुए तबर्रुकात आने लगे। बस जैसे ही अब्बास का आलम नजर आया, बड़ी बहन ने आगे बढ़ के आलम को हाथ में थामा, पहले तो अब्बास के आलम को बोसा दिया, सज्जाद बेटा मकान की छत पे ही आलम लगाओ, जैनब अपने अब्बास के आलम के नीचे बैठ के लूटे घर का मातम करेंगे। और फिर वो वक्त आया, शहीदों के कटे सर आने लगे, जिस शहीद का सर आता उसकी वारिस बीवी आगे बढ़ती, कासिम का नन्ना सा सर आया, उम्मे फरवा आगे आए, कासिम बेटा अरे कब से तूने माँ को जियारत नहीं कराई है, 18 साल के चांद जैसे चेहरे वाले शबीये रसूल अकबर का सर आया, लैला आगे बढ़ी, आ मेरे लाल मेरी आगोश में आ जा, अब्बास का सर आया, एक बार मैं कुलसूम आगे बढ़ी, अब्बास तेरी बहन तेरा इंतजार कर रही है। और नहीं मालूम मजादारों ये सारे सर तो आ रहे हैं, जब अजगर का नन्ना सा कटा हुआ सर आया होगा तो रबाब के दिल पे क्या कयामत गुजरी होगी, लेकिन आखिरी सर आया मेरे मजलूम आका हुसैन का, सारी बीबियां अपनी अपनी जगह से खड़ी हो गई, सबने कटे सर का रुख किया, अस्सलामु अलैका या अब्दुल्ला, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलल्ला। जैनब ने आगे बढ़कर हुसैन का सर गोद में लिया, मगर हुसैन का मातम ना किया, हुसैन का सर गोद में लिया और एक जुमला का, भैया मैंने ये सर इसलिए अपनी गोद में लिया कि तेरी सकीना ना रही। अरे सकीना बेटी बाबा का सर मांग रही थी, अरे तेरे बाप का सर आ गया, हाय मेरी।